बसमिल रहीम असलकम मेरा नाम है मोहम्मद रियाज़ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं रियाजबी आप सबको खुश आमदीद आज बहुत ही अहम टॉपिक जो है वो उनवान पर आज मैं बात करने जा रहा हूँ मीर तकी मीर यानी कि मीर की शायरी के ग्यारह अहम नकात यानी कि कहने कि मीर की शायरी का नचोड़ इन ग्यारह अहम नकात के अंदर पेश किया जाएगा और आखिर तक जो है वो वीडियो को लाजमी देखिएगा आखिर में आके हम जो है वो उन सवा मुमकिन तौर पर जो इंटरव्यू के अंदर मीर तकी मीर की शख्सियत या फ़न के हवाले से सवालत होते हैं उन सवाल के जवाब भी देने की कोशिश करूँगा तो आइए बढ़ते हैं मीर की शायरी के जो ग्यारह अहम नकात हैं वो कौन कौन से हैं उन पर जो है वो बात कर करते हैं तो मीर तकी मीर कहाँ पैदा हुए उनकी पैदाइश उनकी वफ़ात या उनके सतीले भाइयों का सलूक या उनके जो सोतेला मामू था ख़ान आरज़ू उसका सलूक उस पर हम पिछली जो वीडियो बना चुके हैं उस पर बात जो है वो कर चुके हैं आज हम खास तौर पर मीर की शायरी के बारे में बात करेंगे तो अगर बात की जाएगी मीर की शायरी के हवाले से तो मीर की शायरी अगरचे जो है वो आशकाना है लेकिन कहीं कहीं वो हकीमाना और फलसफाना जो मजामी को भी अपने अंदर जो है वो समोए हुए है कलाम के अंदर दूसरा पॉइंट जो है कलाम में हर दर्जा दर्द और मायूसी की एक वजह ये है कि उनकी खुद की ज़िंदगी भी दर्द में ही गुजरी और फिर दिल्ली की तबाही और बर्बादी और आपको पता है दिल्ली एक वक्त तक जो है वो मरकज़ रहा बर के अंदर हुक्मरानों का लेकिन जब सूबों ने जो है वो खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया तो दिल्ली को जो है वह आए रोज़ लूट लिया गया तो ये भी एक दर्द और मायूसी की वजह इनके कलाम के अंदर है ख़ुद की ज़िंदगी के अंदर दर्द और दिल्ली की तबाही बर्बादी और माशरे का जो इन्होंने दुख और दर्द को देखा तीसरा पॉइंट इनकी जो शायरी का है वो ये है कि मीर के कलाम में हमें जो माशू की जफा या बेवफाई का जिक्र कम मिलता है बल्कि आशे की जवानी और इसकी हालत ज़ार का जो है वो इशारा ज़रूर मिलता है चौथा अगर देखा जाए तो इंसान की तबीयत के दो रंग होते हैं एक जो है वो लुफ व और दूसरा जो है वो दर्द गम मीर का कलाम जो वैसे तो पूरे का पूरा जो है वो दर्द गम का आईनादार है मगर कमाल ये है कि हर जगह दर्द गम में उन्होंने मुसरत और व मस्ती के फूल जो हैं वो खिला दिए हैं इसी हवाले से मीर पर बड़ा अहम सवाल किया जाए तो उससे हम इन आखिर में आखिर में जो है वो डिस्कस करेंगे उसके बाद है जी पाँचवा मीर की शायरी आवाम और खास दोनों को बक वक्त जो है वो मुतासर करती है हालाँकि कुछ जो है कलाम वो सिर्फ़ ख़ास तबके के लिए है और उसी के साथ मखसूस है लेकिन इसके बावजूद आवाम और ख़ास दोनों को जो ये पाँचवा पॉइंट था जी मीर की शायरी का कि उनकी शायरी जो है वो आवाम और ख़ास दोनों को बक वक्त जो है वो मुतािर करती है आगे छठा पॉइंट है कि मीर की शायरी में अगरचे कनूतीत भरी पड़ी है ये एक बड़ा अहम सवाल किया जाता है कि क्या मीर कनूती शायर थे इस पर हम इनशा बात करेंगे यानी कि अगरचे देखा जाए तो कलूतीत और यासीत से भरी पड़ी है लेकिन वो मायूसी और गम में सीना जनी नहीं करते हैं यानी कि सीना को भी अपना सीना पीटना शुरू कर देना इस तरह नहीं करते बल्कि वो बड़े बावकार लहजे में अपने दर्द का इजहार इस तरह करते हैं कि वो आफाकी की हकीकत बन जाता है सातवां पॉइंट है उनकी शायरी का जौहर या नचोड़ ये उनकी शायरी का मैं बयान कर रहा हूँ आप लोगों के सामने तो सातवां पॉइंट है कि जी मीर की अज़मत इनकी भरपूर दर्दमंदी और बेमिसल लालाकारी में है वो यासो हरमा के यासो हरमा के तर्जुमान होते हुए भी कनूती नहीं कहे जा सकते यानी कि दर्दमंदी इनकी शायरी के अंदर है लेकिन वो ऐसी है कि उस यासियत होने के बावजूद भी वो कनूती नहीं है मीर की गज़ल एक हसास और दर्दमंद इंसान की आवाज़ है जिसे शिद्दत एहसास ने फरियाद करने पे जो है वो मजबूर कर दिया है ये मीर की शायरी का जो है सातवां पॉइंट था अब आठवें की तरफ आते हैं हम कह सकते हैं कि मीर एक ऐसा मसविर था जिसने मशवर ऐसा मशवर गम है मीर, कि जज्बात इंसानी के सही तर्जुमान भी है मीर इनकी सादगी सलासत एक आलम को आलम आलम को मुतार करती है और इसकी वजह से मेरा मीर जो है वो एक ज़िंदा जावेद शायर बनकर हमारे सामने आते हैं इसके बाद नौवा पॉइंट है जी कि मीर के हाँ ख़याल की बेपनाह बुलंदी भी है और इनकी यासो हुजन की कैफियत की वजह से है इनका जो इनका ये गम अलम का ये जो तस्वुर है इनके अशार में ढलता है कि वो दिल में उतर जाता है यानी कि वो दर्द अलम को ऐसी कैफियत के साथ बयान करते हैं कि वो सुनने वाले या पढ़ने वाले के दिल में जो है वो उतर जाती है बात इसके बाद जो है वो मीर का दसवां शायरी का जो नुकता है वो ये है अहम कि मीर की ज़िंदगी के बारे में नुक़ नज़र हुजनिया था मीर का जो ज़िंदगी के बारे में नुक़ नज़र जो था वो हुजनिया था यानी कि हुजन एक ऐसे गम का नाम है इस पॉइंट को अपने आपने पूरी तवज्जो के साथ ये वो पॉइंट है जिससे आपने वो जो सवाल किया जाता है ना कि क्या मीर एक कनूती शायर था हालाँकि मेर की शायरी के अंदर दर्द भी है गम भी है दुनियादारी के जो है वो दुनिया की तरफ से अपनों का दिया हुआ दर्द और दूसरों की दी हुई तकलीफ़ें अपनों का और जब इसका बाप जिंदा था इस पर जान छिड़कने वाले लोग थे लेकिन जैसे ही इसके बाप का इंतकाल हो गया तो लोगों ने जो है वो इस तरह रंग बदल लिया कि गोया जानते तक न थे और ख़ुद मीर का जो है वो भाई वो भी जो है वो दुश्मनी पे उतर आया और जब इसने अपने मामू खान आर्दू के पास पना ली उसे भी लिख भेजा कि मीर जो है वो फितना है, रोज़गार है इसे हरगिज़ ना पना दी जाए तो अब इस नुक्ते को आपने नोट करना है ये वो नुकता है जब आप कह देते हैं ना वो आपसे सवाल करते हैं कि जी क्या मीर कनूती शायर था आप कहते हैं नहीं जी मीर तो कनूती शायर नहीं था लेकिन वो शेर आपके सामने पढ़ देते हैं वो कहते हैं जी इसके अंदर रोना धोना आहोजारी यासीयत और एक कह लें कि ज़िंदगी से बेजारी का इजहार है तो सबसे पहले तो आपसे वो पूछेंगे ना कि कलूतीत है क्या तो या यासीत जो है इसकी इस अलाह इस को सबसे पहले जो है वो एस टी कॉलरेज ने इस्तेमाल किया था और इसके जो मानी दर्ज हैं वो ये हैं कि ज़िंदगी से उकताए हुए होना यानी कि मनफी रवैया रखना और हर वक्त जो है वो कह लेंगे रोने धोने और गिर की बातें करना तो ये चीज़ें तो मीर की शायरी में हैं तो फिर मीर कलूती शायर क्यों नहीं है तो उसका जवाब मैं अब आपको दे रहा हूँ कि मीर की ज़िंदगी के बारे में इनका नजरिया जो था वो हुजनिया था हुज़न एक ऐसे ग़म का नाम है जो अपने अंदर तफक्कुर और तख्लीकी सलाहियतें भी रखता है ये गम ती मकासद और ी अगराज का परतो नहीं इस गम में तो सोच गौर फिक्र और तफक्कुर को दखल है मीर के मतलब ये कहना कि वो कनूती शायर हैं गलत है बल्कि मीर यासीत का शिकार ज़रूर हैं लेकिन हम उन्हें जो है वो कनूती शायर नहीं कह सकते हैं इसके बाद इनकी शायरी का आखिरी जो नुक्ता मैंने नोट किया हुआ है वो आपके सामने दे बयान करता हूँ कि मीर का कलाम ऐसा दर्द भरा है कि इसको पढ़कर दिल में चोट लगती है लेकिन ये चोट भी दर्द से खाली नहीं होती है इस चोट के अंदर भी जो है वो इंसान को अपने अंदर जो है वो एक दर्द और ग़म की कैफियत ही महसूस होती है जो मीर को जो है वो दर्द और कैफियत से दो चार होना पड़ा तो इसके अलावा जी मीर पर सबसे अहम किया जाने वाला सवाल जो है वो ये है एक तो इन पे सवाल किया जाता है कि मीर की शायराना अज़मत का इजहार क्या बाद में आने वाले शायरों ने भी किया है तो इस हवाले से गालिब के शेर भी हैं क़ के भी हैं और इसके अलावा जो है वो नज़ीर के भी हैं इसके अलावा जो है वो नासिक का भी है गालिब ने भी कहा था ना तो गालिब अपना तो ये अकीदा है बकौल नासिक आप बे बहरा हैं जो मौत मोतकदे मीर नहीं एक जगह पे गालिब ने कहा था कि रेखता के तुम ही शायर नहीं हो गालिब कहते हैं अगले ज़माने में कोई मीर भी था आगे सौदा नहीं तो ये तो एक इन पर सवाल किया जाता है कि मीर की शायराना अज़मत के बारे में जो है वो आप कुछ बयान करें तो क्या दूसरे शायरों ने भी मीर की शायराना अजमत को जो है वो तस्लीम के सामने जो है वो तस्लीम सर जो है वो तस्लीम खम किया है तो इसका यह जवाब आप दे सकते हैं कि ये जितने भी लोगों ने मीर के हवाले से इसके अलावा मीर की ये यासीत पर कि मीर जो था उसकी उसने शायरी के अंदर ये हमें यासीत क्यों नज़र आती है तो उसका एक पॉइंट आगे मैं बयान करके आ चुका हूँ कि एक तो मीर की अपनी ज़िंदगी भी दर्द वम से दो चार थी दूसरा उस दौर के अंदर दिल्ली की तबाही बर्बादी दिल्ली का कई दफ़ा जो है वो लुट जाना और शाह सानी की मीर के अहद में ही उनकी आंखों में सलाइयों का फिर जाना तो ये वो तमाम दर जो है वो कैफियतें थीं जिन्होंने मीर की मीर को जो है वो मीर बढ़ने पर मजबूर कर दिया बल्कि वो एक जगह पर तो खुद लिखते हैं ना कि हमको हमको शायर ना कहो मीर के साहिब हमने दर्द गम कितने किए जमा तो दीवान किया तो मीर ने तो अपनी शायरी के बारे में खुद ये का, कह दिया एक इन पर यह सवाल होता है एक इनके बारे में ये सवाल आता है कि जी आ, मीर तकी मीर और नासिर काजमी के अंदर जो है वो कदरे मुशतर क्या चीज़ है तो यहाँ एक मैं आपको बताता चलूँ कि नासिर काजमी और इनके यहाँ एक तो ये यासीत का अनासर जो है वो नुमायाँ है आ बाकी आ अगर देखा जाए तो यासीत मीर के यहाँ कुछ ज़्यादा है जबकि नासिर काजमी के यहाँ ज़रा कम नज़र आती है एक जगह पे वो खुद भी लिखते हैं न कि एक गज़ल के अंदर नासिर क़मी के दिल में एक लहर सी उठी है अभी कोई ताज़ा हवा चली है अभी शोर बरपा है खाना है दिल में कोई दीवार सी गिरी है अभी ये दीवार गिरना का मतलब ख्वाहिश का मौत हो जाना तो आगे चल कर कहते हैं इसी गज़ल में भरी दुनिया में जी नहीं लगता जाने किस चीज़ की कमी है अभी आगे आखिर में मकते में जाके कहते हैं मकता में कि वक्त अच्छा भी आएगा ना सिर्फ गम न कर उम्र पड़ी है अभी तो गोया एक मुसबत पहलू भी ऊपर पूरी की पूरी गज़ल के अंदर एक दर्द वम का यासीत का माहौल है लेकिन नासिर काजमी ने नीचे आकर जो है वो एक कह लें कि यहाँ पर रिजाइत का एक माहौल पैदा कर दिया है लेकिन मीर की नस्बत नासिर काज़मी के कलाम के अंदर जो है वो नास्टाइलजिया के अनासर ज़्यादा हैं इस पर मैं कोशिश करूँगा कि इन श मेर पे और नासिर काज़मी की जो कदर मुश्तरक हैं इश्तरक हैं उन पर भी इन शाला जो है वो एक वीडियो बनाऊँगा तब तक के लिए अगर आपको वीडियो जो है वो अच्छी लगे तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दिया करें क्योंकि इससे यूट्यूब आगे वीडियो को प्रमोट करता है और शेयर भी कर दिया करें अपने दोस्तों को क्योंकि चैनल मोनिटाइज होने के बावजूद जो है वो इतना खातर ख़ा इसमें कोई व्यूज़ जो है वो नहीं आ रहे हालांकि मेहनत जो है वो मैं काम नहीं करता हूँ कोशिश मेरी होती है कि फ़र्स्ट क्लास किस्म का डाटा जो है वो आप लोगों को दिया जाए आ, कोशिश करें कि वीडियो को लाइक कर दिया करें अपने दोस्तों को शेयर भी किया करें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए इजाज़त दीजिए अल्लाह निगेबान